हाय फ्रेंड्स, अनबॉक्सिंग वीडियो लेके फिर से आए हैं। मीशो से पार्सल मंगाया था। वैसे तो मुझे पता है क्या है, लेकिन आप लोग को भी बॉक्स से अंदाज़ा हो गया होगा और कैप्शन आपने देख ही लिया होगा। मीशो से मैंने एक लहरिया वाला चूड़ा मंगाया था, जो कि सिर्फ 2 कड़ों में आता है, और वो भी ढालू। मुझे ढालू चूड़े बहुत पसंद है, जैसा कि इन दिनों मैं आपके साथ शेयर भी कर रही हूँ ढालू चूड़ा। तो इसको काफ़ी थर्माकोल के अंदर से काफ़ी सेफ्टी से पैक किया गया था। इसके बाद जब मैंने खोला तो मेरा दिन ही बन गया था। इतना खूबसूरत था, येलो कलर का चूड़ा बहुत सुंदर लग रहा था। ये देखिए, काफ़ी आजकल येलो कलर के चूड़े मैंने आपके साथ शेयर भी किए, मुझे बहुत पसंद आ रहे थे, और ये देखने में भी और बहुत क्वालिटी वाइज भी बहुत खूबसूरत था। वीडियो लाइक कर दीजिएगा, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कर